आम आदमी पार्टी पूर्ण ताकदीने महाराष्ट्रामध्ये होणाऱ्या नगरपालिका निवडणुकांमध्ये प्रत्येक जिल्हा तालुका व शहरी भागात आपले उमेदवार उभे करून महाराष्ट्रामध्ये दिल्लीचे मॉडेल लागू करण्याचा प्रयत्न करेल असे विचार आम आदमी पार्टीचे महाराष्ट्राचे कोषाध्यक्ष जगजित सिंग यांनी पुलगाव येथील आम आदमी पार्टीच्या पुलगाव शाखेच्या कार्यालय प्रसंगी व्यक्त केले यावेळी त्यांच्यासोबत विदर्भ संघटन मंत्री नितीन गवई अमरीश सावरकर विदर्भ सचिव अविना विना श्रीराव उपस्थित होते उपरोक्त उद्घाटना प्रसंगी झालेल्या सर्व मान्यवरांच्या भाषणात पुलगाव नगर परिषदेच्या आगामी होणाऱ्या निवडणुकीत आम आदमी पार्टी सर्व जगांवर आपले उमेदवार उभे करतील असे सर्व मान्यवरांनी उपस्थितांना सांगितले या प्रसंगी वर्धा जिल्हा संयोजक प्रमोद भोमले महिला संयोजक ममता कपूर तसेच पुलगाव शहराध्यक्ष हकीम बोहरा यांनी सुद्धा आपले मनोगत व्यक्त केले कार्यक्रमाच्या यशस्वीतेसाठी शहरातील सर्व पदाधिकारी व सक्रिय कार्यकर्ते हर्षल सहारे राजकुमार बेलसरे सौरभ श्रीराव योगेश नागोसे सुबोध करवाडे प्रतीक फुलझेले सुम ढोके स्वप्निल इंगे मनोहर वाड़के व इतर अनेक कार्यकर्ता सहकार्य के लिए बहुत खुशी की बात है आम आदमी पार्टी महाराष्ट्र यूनिट को और माननीय श्री अविनाश श्रीराव जी को और उनकी पूरी टीम को हकीम भाई को वर्धा की टीम को बहुत बहुत बधाई देती है बहुत बहुत अभिनंदन करती है कुल में उन्होंने ऑफिस खोला है जनसंपर्क ऑफिस खोला है अब हम घर घर तक पहुँचेंगे हर एक मोहल्ले वार्ड तक हम जाएंगे नगर परिषद का चुनाव आम आदमी पार्टी पूरे दमखम से लड़ने वाली है ईमानदार राजनीति की नींव रखे जाने वाली है दिल्ली का मॉडल पुल के नगर परिषद में भी लागू हो सकता है और यहाँ पर भी उसी तरीके से स्कूल शिक्षा स्वास्थ्य लोगों के काम रोड के काम अच्छे तरीके से, ईमानदार तरीके से उसी पैसों से किया जा सकता है ये हम यहाँ पर साबित करेंगे यहाँ के ऑफिस खुलने से जनसंपर्क बढ़ेगा लोग जुड़ेंगे और आम आदमी पार्टी मजबूती से आगे बढ़ेगी और आगे का भविष्य देश के अंदर में आम आदमी पार्टी ही है पुलगांव के अंदर में आम आदमी पार्टी अश्विन शाह विदर्भ न्यूज पुलगांव